ନାଇଁ, ସମସ୍ୟା ସମାଧାନ ପାଇଁ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଅଫିସର ଆସନ ତରଫରୁ ନାଲ୍କୋ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷଙ୍କୁ ଆମର ଚିଠି ମାଧ୍ୟମରେ ଅନୁରୋଧ ଜଣାଇଛୁ ଏବଂ ନାଲ୍କୋ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ପ୍ରୟାସ ବା ପ୍ରକ୍ରିୟା ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି, ଯାହାଫଳରେ ଆଂଶିକ ମାତ୍ରାରେ ତାଙ୍କର ଡିସ୍କସନ୍ ହୋଇଥିଲା, ସେ ଆଲୋଚନା ବୋଧହୁଏ ଫଳବତ୍ତ ହୋଇନାହିଁ। ସେଥିପାଇଁ ସେମାନେ ପୁନର୍ବାର ତାଙ୍କର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଆମର ପାଉଁଶ ପରିଚାଳନାର ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ ଅଚଳ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଏବଂ ଦୀର୍ଘ 10 ଦିନ ହେଲା ଆନ୍ଦୋଳନ ଜାରି ରହିଥିବା ହେତୁ ନାଲ୍କୋର ସିପିପିର ପାୱାର ପ୍ଲାଣ୍ଟର ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ବା ପାୱାର ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ବନ୍ଦ ହେବା ହେତୁ ଆବଶ୍ୟକ ଅନୁସାରେ ଆମେ ଆଲୁମିନିୟମ ଉତ୍ପାଦନକୁ ଜାରି ରଖିବା ପାଇଁ ଯେଉଁ ପାୱାର ଦେବା କଥା ଦେଇପାରୁନାହୁଁ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ତାକୁ ଆଲୁମିନିୟମ ପ୍ରଡକ୍ସନ୍ ବଜାୟ ରଖିବା ପାଇଁ ଚଢ଼ା ଦରରେ ଗ୍ରିଡ଼ରୁ ଆମେ ପାୱାର ଟ୍ରେଡିଂ କରୁଛୁ ଏବଂ ସେଥିପାଇଁ ଆଲୁମିନିୟମ ପ୍ରଡକ୍ସନରେ ଆମର ଅହେତୁକ ମୂଲ୍ୟ ବୃଦ୍ଧି ପାଉଛି ଏବଂ ତାକୁ ଯେହେତୁ ଆମେ ପାୱାର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ପ୍ରଡକ୍ସନକୁ ଠିକ୍ ରୂପେ ଇଏ କରିପାରୁନୁ ବିକଜ୍ ଅଫ୍ ଦିସ୍ ମାନେ ଲିନ୍ ସ୍ଲରି ପ୍ରୋଜେକ୍ଟ ଅନ୍ଆଭେଲେବିଲିଟି ଫର୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ରିଜିନ୍ ଆମେ ସେଥିପାଇଁ ଆମର ନାଲ୍କୋରୁ ପାୱାର ପ୍ଲାଣ୍ଟ ହେଇ ମାନେ ପ୍ରଡକ୍ସନ ହୋଇପାରୁନାହିଁ ଏବଂ କୋଇଲା ଯୋଗାଣ ମଧ୍ୟ ଏଇ ଦୀର୍ଘ 10 ଦିନ ହେଲା ଅର୍ଥନୈତିକ ଅବିରୋଧ ନାମରେ କୋଇଲା ଯୋଗାଣ ମଧ୍ୟ ମାରିଗ୍ରୋ ରାଉଣ୍ଡରେ ଯେଉଁ ଆମର ଅନବରତର ସପ୍ଲାଏ ଅଛି ଭରତପୁରରୁ ସେଇଟା ମଧ୍ୟ ବାଧାପ୍ରାପ୍ତ ହୋଇଛି। ବର୍ତ୍ତମାନ ଷ୍ଟକ୍ ୟାର୍ଡ଼ରୁ 2 ଲକ୍ଷରୁ 3 ଲକ୍ଷ ମଧ୍ୟରେ ଆପଣ 7-8 ଦିନ ପାଇଁ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ର 960 ପଟ ଚାଲିବା ଜାଗାରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା 950 ଚାଲିଛି, କିନ୍ତୁ କମ୍ ଆମ୍ପିରେଜ୍। ନାଲ୍କୋ ପଟ ଲାଇନ୍ର ଗୁଣାତ୍ମକ ମାନ ବୃଦ୍ଧି କରିବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କର 185 ଆମ୍ପିରେଜ୍ର ରହିବା କଥା ବ୍ୟବସ୍ଥା, ସେଇଟା ବଦଳରେ ଯେହେତୁ ଆମ ପାଖରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଏଇ ପ୍ରକାର ଅବ୍ୟବସ୍ଥା ହୋଇଛି, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ 160 ଆମ୍ପିରେଜ୍ର ମାନେ ଆମ୍ପିୟର ପଟର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ଷମ କରାଯାଉଛି ଲୋ ଆମ୍ପିୟରେଜ୍ର। ଏ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ ପାଇଁ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଆମର ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ, ନାଲ୍କୋ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ, ରାଜ୍ୟ ସରକାର, କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କର ତୁରନ୍ତ ଦୃଷ୍ଟି ଆକର୍ଷଣ କରି ଆକୁ ହସ୍ତକ୍ଷେପ କରି ତୁରନ୍ତ ସମସ୍ୟାର ସମାଧାନ କରାଯାଉ ଏବଂ ନାଲ୍କୋକୁ ସୁଚାରୁ ରୂପେ ତା'ର କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମକୁ ବା ଆଲୁମିନିୟମ ପ୍ରଡକ୍ସନକୁ କେମିତି ପୂର୍ଣ୍ଣ ମାତ୍ରାରେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେବ ସେଥିପାଇଁ ସହଯୋଗ ଆମେ କାମନା କରିଛୁ। ଆମେ ଆଶା ରଖୁଛୁ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ଏ ଡେମୋକ୍ରାଟିକ୍ ସେଟପ୍ରେ ଆଲୋଚନା ମାଧ୍ୟମରେ ସବୁ ବିଷୟ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ରାଜ୍ୟ ସରକାର, ଜନପ୍ରତିନିଧି ବସିଲେ ବା ଯେଉଁମାନଙ୍କର ଦାବି ଅଛି ସେମାନଙ୍କର ଦାବି ଯୁକ୍ତି ଥାଇପାରେ, କିନ୍ତୁ ଆଲୋଚନା ମାଧ୍ୟମରେ ତାହାର ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ତା'ର କିଛି ବାଟ ବାହାରିବା ଦରକାର। ସେଥିପାଇଁ ନାଲ୍କୋ ମଧ୍ୟ ଚେଷ୍ଟା ଜାରି ରଖିବା ଦରକାର, ଜାରି ରଖୁଛି ମଧ୍ୟ, କିନ୍ତୁ ଆକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଭାବରେ ଅଚଳ ଅବସ୍ଥା କରିବା ଇଏ ବଡ଼ କ୍ଷୋଭର ବିଷୟ। ଆପଣମାନେ ଜାଣି ରଖିବା ଦରକାର, ଏଠି ନାଲ୍କୋ ଆଖପାଖରେ ବହୁତ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରି ହାଉସ୍ ଅପରେଟ୍ କରୁଛି, କାହିଁକି କେବେ ଦିନେ ହେଲେ ଆମେ ତାଙ୍କର ଏତେ ଅଚଳ ଅବସ୍ଥା, ତାଙ୍କର ଏତେ ଆନ୍ଦୋଳନ ଆମେ ଦେଖିବାକୁ ପାଉନାହୁଁ? ତେଣୁ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାରଙ୍କ ଏହି ପ୍ରକଳ୍ପ ପାଇଁ କାହିଁକି ଏ ପ୍ରକାର ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ଅହେତୁକ ଧର୍ମଘଟ ରହୁଛି? ସେଥିପାଇଁ ଅଫିସର ଆସୋସିଏସନ୍ ଅତ୍ୟନ୍ତ କ୍ଷୋଭ ପ୍ରକାଶ କରୁଛି। ବିଗତ 10 ଦିନ ହେଲା ନାଲ୍କୋରେ ଏକ ପ୍ରକାର ଅଚଳାବସ୍ଥା ସୃଷ୍ଟି ହୋଇଛି, କାରଣ ଆମର ନାଲ୍କୋର ଯେଉଁ 6000 ଟନ୍ ପାଖାପାଖି ବର୍ଜ୍ୟ ପାଉଁଶ ନିଷ୍କାସନ ପ୍ରକଳ୍ପ 10 ଦିନ ହେଲା ଅର୍ଥନୈତିକ ଅବରୋଧ, ତା ସୋ କଲ୍ ଷ୍ଟ୍ରାଇକ୍ ନାଁରେ ବନ୍ଦ ହୋଇ ରହିବା ଫଳରେ ଆମର ସିପିପିରୁ ପାୱାର ଜେନେରେସନ୍ ହୋଇପାରୁନି। ସେ ପାୱାର ଜେନେରେସନ୍ ନହେବାରୁ ଆମେ ବାଧ୍ୟ ହୋଇ 400 ମେଗାୱାଟ୍ ପାଖାପାଖି ଦୈନିକ ଗ୍ରିଡ଼ରୁ କିଣିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ଉଚ୍ଚ ଦରରେ, ଏବଂ ତାପରେ ତା ଯୋଗୁଁ ଆମର ଆଲୁମିନିୟମର ଉତ୍ପାଦନ ମୂଲ୍ୟ ମଧ୍ୟ ବୃଦ୍ଧି ଘଟୁଛି। ଏବଂ ଯଦି ଏଇଭଳି ଅଚଳାବସ୍ଥା ଜାରି ରହେ, କମ୍ପାନୀ କର୍ତ୍ତୃପକ୍ଷ 240 ପଟ ବନ୍ଦ କରିବା ପାଇଁ ଯୋଜନା ଚଲାଇଛନ୍ତି। ଏଠାରେ ମୁଁ ଆପଣ ଜଣାଇଦେବାକୁ ଚାହେଁ, ଆଲୁମିନିୟମ ଉତ୍ପାଦନ ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ଗୋଟିଏ ପଟ ବନ୍ଦ ହେଲେ ତାକୁ ଷ୍ଟାର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ପାଖାପାଖି 3-6 ମାସ ସମୟ ଲାଗିବ, ଏବଂ ଗୋଟିଏ ପଟ ପାଇଁ 2-3 କୋଟି ଟଙ୍କା ଖର୍ଚ୍ଚ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। 240 ପଟ ବନ୍ଦ ହୁଏ ତାକୁ ନାଲ୍କୋ ପାଖ 1000 କୋଟି ଟଙ୍କା କ୍ଷତି ସହିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେଣୁ ଏଇଭଳି ଅବସ୍ଥା, ଏଇଭଳି ସିଚୁଏସନ୍ ଅବସ୍ଥାରେ ଆପଣମାନେ ମାଧ୍ୟମରେ ଆମେ କେନ୍ଦ୍ର ସରକାର, ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଏବଂ ଜିଲ୍ଲା ପ୍ରଶାସନ ଏବଂ ନାଲ୍କୋ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟକୁ ଅନୁରୋଧ କରୁଛୁ ଯେ ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ତୁରନ୍ତ ହସ୍ତକ୍ଷେପ କରି ନାଲ୍କୋର ସୁପରିଚାଳନା ପାଇଁ ସହାୟତା ପ୍ରଦାନ କରନ୍ତୁ। ଗତ 13 ତାରିଖ ଠାରୁ ତାଲଚେର ବିଧାୟକ ମାନନୀୟ ବ୍ରଜକିଶୋର ପ୍ରଧାନ ଏବଂ ତାଙ୍କ ସମର୍ଥକଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ଲିନ୍ ସ୍ଲରିକୁ ବନ୍ଦ କରାଯାଇଛି, ଯାହାକୁ ସିପିପିର ଲାଇଫ୍ ଲାଇନ୍ କୁହାହେଲେ ଅତ୍ୟୁକ୍ତି ହେବ ନାହିଁ। ଏହାଦ୍ୱାରା ବର୍ତ୍ତମାନ ସ୍ମେଲ୍ଟର ପ୍ଲାଣ୍ଟରେ ଯେଉଁ ପାୱାର କ୍ରାଇସିସ୍ ଅଛି, ଦୈନିକ 850 ମେଗାୱାଟ୍ର ଯେଉଁ ଆବଶ୍ୟକତା ଅଛି, ବାଧ୍ୟ ହୋଇ ନାଲ୍କୋ ମ୍ୟାନେଜମେଣ୍ଟ ପାୱାର ଗ୍ରିଡ଼ ତଥା ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ସୋର୍ସରୁ ଅଧିକ ମୂଲ୍ୟରେ କ୍ରୟ କରୁଅଛି।
जदि यार तुरंत समाधान न हुए किंबा आंदोलन को प्रत्याहत करान जाए दरकार पड़े संपूर्ण प्लांट को सटडाउन देवाक पड़ो ये व्यक्तिगत स्वार्थ साधन उद्देश्य जमापड़ी ये आज नुआ कथा नुहे ये चिराचरित चरित्र गत दुई वर्ष हेब विभिन्न समय नालको मैनेजमेंट नालको कंपनी को पानी ब्राह्मणी पानी आसवा को अवरोध करवा कोईला परिवहन को अवरोध करवा एवं लिंच लोरी को मध्य विभिन्न समय अवरोध करवा यांगर चिराचरित अभ्यास एटी तांकर व्यक्तिगत कौन स्वार्थ पूरण न होता कारण विभिन्न प्रकार चाप सृष्टि कर मैनेजमेंट को भयभीत कर नियंत्रण नापी जो प्रयास यह आपने स्पष्ट भाव बारी पार्टी तालचेर सुरक्षा मंच ना गोटे पर्टिकुलर पॉलिटिकली मोटिवेटेड ग्रुप दीर्घ दस दिन ऊर्ध हम नालकोर आस डिस्पोजल सिस्टम को इकोनॉमिक ब्लॉकेड कर रखिंट जहाँ फल कि आप जानते आमर कैप्टिव पावर प्लांट रे किसी यूनिट बंद हो जाफल कि आम नालको स्मेल्टर प्लांट चलापी आज मैनेजमेंट डिसीजन नौ स्मेल्टर प्लांट को बंद करवाक पड़ो दीर्घ दिन अनेक मानने किसी वर्ष है राज्य सरकार केन्द्र सरकार को नालको डिविडेंड आकार 50,000 कोटी अधिक टंका दे सारा ए प्रकार जनप्रतिनिधि जहाँ जमापड़ी एथर एटा ओपन सिक्रेट एथर जमापड़ी जड़े पर्टिकुलर राजनीति दलर जनप्रतिनिधि निजर स्वार्थ को चरितार्थ करने कि लोक मैं इकोनोमी ब्लॉकेड करते कहवाक प्रासंगिक मन करुच्ची जो समय राज्य सरकार केन्द्र सरकार रेड कार्पेट बिछेकी विभिन्न प्रकार कंपनी की आह्वान करस को राज्य को आसपाई एवं अर्थनीति को सफल करने से जगार ओडिशा रो राज्य सरकार जड़े जनप्रतिनिधि ए भाया बर्बरचित कांड ए भाया जो एतादृश जो काम कर प्लांट को बंद करी प्लांट को जो डिस्टर्बिलाइज और साबोटेज करने जो चेष्टा कर आगामी दिन में आलुमिनियम मजदूर संघ तरफ एवं सारा ओडिशा भरी भारतीय मजदूर संघ तरफ मानने दृढ़ प्रतिवाद करा कौन सी हिसाब से जो आज जो प्रसंग उठी आज सारा 10 लाख लोक नालको डिपेंड कर शह शह मानने कर्मचारी जीवन जीविका उपर जो क्वेश्चन रेज होती आलुमिनियम मजदूर संघ आगामी दिन बर्दाश्त करनी और राजरास्त लड़े हम आचित जवाब दिज्व से जनप्रतिनिधि को आम एटे आपरे कह चाहूँ समय अच्छी से सुधुर जावा दरकार बर्तमान नालको मैनेजमेंट स्मेल्टर प्लांट पर जी पावर दरकार 960 पर चलवापी आमको आवश्यक परिमाण विद्युत कैप्टिव पावर प्लांट मिल पारना बर्तमान से जो आस डिस्पोजल सिस्टम को बंद कर रखिंट आमर दैनिक नालको सीपीबी प्लांट रु 5,000 मेट्रिक टन पाउंस जेनेट हुए आम से डिस्पोज कर पार्न एम मैंने तालचेर सुरक्षा मंच ना गोटे मैंने पर्टिकुलर पॉलिटिकल मोटिवेटेड ग्रुप ताको बंद कर रखिंट नालको पाउंस कौटी पकेब जदि पाउंस न पक प्लांटा किमि चलो जदि प्लांट मैंने पाउंसटा डिस्पोज हेनी पावर यूनिटा किमि चलो जदि यूनिट न चलो जी पावर दरकार स्मेल्टर प्लांट पर जी पावर दरकार आम प्लांट चलाक असमर्थ हेलुँ जहाँफल के प्लांट बंद हम ये शह शह कर्मचारी मैंने जीवक जीवन जीविका हरेबे साधारण नार्को उपर निर्भर कर 5-10 लाख लोक भी चाकरी हरेबे कौन स्वार्थ हासिल कर चाहते जनप्रतिनिधि बर्तमान आमर स्मेल्टर प्लांट विद्युत संकट जो बर्तमान संपूर्ण रूपे टोटल प्लांट सटडाउन होगा स्थिर हो गला जेहेतु आमर पावर संकट अच्छी आउ तार समस्या हूँ आम कैप्टिव पावर प्लांट आउ कैप्टिव पावर प्लांट पावर जनरेशन न कले आमर स्मेल्टर प्लांट टोटल बंद हो तेणु पावर प्लांट पर जो आम आवश्यक रॉ मटेरियल अच्छी जो कोयला आसला आम जनरेशन जो पावर प्लांट जो है आम जो लीन आस मध्यम जो आस डिस्पोजल सिस्टम आम माइन्स को दि जाऊँ जेहेतु आमर निजर आसपन संपूर्ण रूप पूर्ण हो सर आर कार्यकारिता क्षमता ना जो आम लीन आस सिस्टम को आम आरंभ करूँ आमध्यम आमर भरतपुर माइन्स की आम जाऊला आमर आस डिस्पोजल सिस्टम चलता अनवरत निष्कासन होता आकू पॉलिटिकल पार्टी लोक आम राज्य सरकार जनप्रतिनिधि ताकू गोटे ग्रुप रखी कर्णपुर ठारे डिस्कसन सिस्टम को टोटल बंद कर देती आ बंद करने द्वारा आमर टोटाल स्मेल सीपीबी पावर प्लांट ठप हो जा 10 टी यूनिट रु बर्तमान 5 टी यूनिट चली से बोध 50% कैपासीटे चलुअ जहाद्वारा आमर स्मेल्टर प्लांट को जो 800 मेगावाट पावर जनरेशन दरकार पावर दरकार
बर्तमान आम बाहर 300 मेगावाट पावर किणा हो टोटाल जो पोर्ट कैपेसिटी जो हॉट मेटल जो मेल्टिंग होती 180 किलो एम्पीयर बदल रे बर्तमान 160 किलो एम्पीयर को बर्तमान खसी आसी जहाद्वारा आम पोर्टलाइन जो अच्छी ग्राफाइट पोर्ट पोर्टलाइन 3 पोर्टलाइन 4 ताद्वारा से बर्तमान संपूर्ण रूपे बर्तमान बंद हो जाऊँ पुनर्व आम आरंभ कर स्टार्टअप करा तो प्रति पोर्ट पिछा 4 कोटि रु 6 कोटि भितर आमर खर्च हे तेणु या तुरंत समाधान नक आमर स्मेल्टर प्लांट टोटल बंद हो आलुमिनियम प्रोडक्शन टोटाल बंद हो नालको आज आरंभ ठारू आज पर्यंत गोटे लाभायत संस्था केवे कौन वर्ष क्षति होना आ संपूर्ण रूपए यही वर्ष क्षति होगा जाता हूँ गोटे आम राज्य सरकार गोटे राजनीति दल गोटे मनुष्यकृत क्रिएट कराद्वारा बर्तमान आम पावर संकट जो आम स्मेल्ट प्लांट टोटाल बंद हो जो नवरत्न मान्यता पाई नालको से मध्य धीरे धीरे नवरत्न मान्यता हर आमर जो आसपंड अच्छी आमर कैपेसिटी अनुसार आगु एक्चुअली जी आम 10 यूनिट बढ़लापर आम कैपेसिटी अधिका दरकार था तेणु आसपंड्र डाइक हाई करम शेष पर्याय पर्यटन पहुँच सारी तेणु आम आस डिस्पोजल सिस्टम आज व्यवस्था ना एवं आस संग्रह करने आम स्टोरेज कौन प्रकार रखा जाए ना जेहेतु आम दीर्घ 10 वर्ष आलुमिना जो लीन सोरी प्रोजेक्ट गोटे चलता और लीन एयर सोरी डिस्पोजल सिस्टम माइनस पकड़ व्यवस्था कराला तेणु या को आम आउ कार्यकारी कार्यक्षमता करने आम प्रचेषा करना जेहेतु आम परमानेंट दीर्घ आसंता 50 वर्ष पर जो माइनस जो लीन एयर सोरी जाऊँगी से 50 वर्ष पर्यंत कौन प्रकार असुविधा हम ना से परमानेंट सॉल्यूशन लीन एयर सोरी डिस्पोजल सिस्टम को आम अडॉप्ट करूँ नालको वर्तमान जो समस्या सृष्टि ये समस्या मनीषकृत ये समस्या को बढ़े व्यक्ति आमर मान्यवर विधायक तालचेर दीर्घ दिन है लीन स्लरी प्रोजेक्ट को बंद करके कर्णपुर पाखे रखिंट जो कारण नालको अनवरत बाहर सीपीपी रु आस गुड़िक आम डिस्पोज हो पारना एवं ये डिस्पोज न होगा कारण बाध्य होकर नालको मैनेजमेंट वर्तमान पावर जेनेरेशन कैपेसिटी को कमई पावर जेनेरेशन कैपेसिटी कमी सारापर बाध्य जो रिक्वायर्ड पावर आमर स्मेल्टर प्लांट पर दरकार से पावर को आमे बाहर ग्रिड रु किणुचु तो वर्तमान प्रश्न है जो भद्र व्यक्ति माननीय विधायक या को बंद करके रखिंट लीन सोलरी प्रोजेक्ट को से कहा स्वार्थर जनसाधारण मन में वर्तमान प्रश्न आसला जे ये जो बंद प्रक्रिया कहा स्वार्थर आरपीडीएस एपर्तंत सरकार बसी पारना ओडिशा सरकार को धमकई आरपीडीएस मध्यम आपणकर जहाँ मांग थी जहाँ डिमांड थी आपण ताहा को प्लांट रु आम कंपानी रु नहीं पारते ताहा करिबा परिवर्ते प्रत्येक दिन सकाळु कोनोसी नुआ बहाना खोजी प्लांट रो प्रक्रिया प्लांट चालू प्रक्रिया को डिसरप्ट करिबा ये कोनोसी साधुता उपाय नुह तेणु दृढ़ हस्तरे ये किमिति दमन हबो आपण को माध्यम रे आमे राज्य सरकार को तथा केन्द्र सरकार को अनुरोध करुछु तुरंत तांकु ए कार्यरु निवृत्त रखंतु जदि ए कार्यरु से निवृत्त न होंती ताले आलुमिनियम मजदूर संघ तथा राज्य एवं देशर भारतीय मजदूर संघ मिसी ये कार्य को आमे दृढ़ प्रतिहत करिवु एवं तांकु ए कार्यरु आमे विरोध करिबा हेबु वर्तमान एक षड्यंत्र चली नालको प्रति जहाँ माननीय विधायकों द्वारा जहाँकि दीर्घ 10 दिन हम गत 13 तारीख रु आमर जो आस डिस्पोजल सिस्टम अच्छी सीपीपी रु लीन स्लरी जोगे भरतपुर माइंस को जाऊला किंतु कौन सी व्यक्तिगत स्वार्थपी माननीय विधायक महोदय दीर्घ 10 दिन धरी आम लीन स्लरी प्रोजेक्ट को बंद कर रखिंट जहाँफल आम बर्तमान सीपीपी रोटी यूनिट को बंद कर ग्रिड रु 300 मेगावाट क्रय कर एवं भविष्य आमर स्मेल्टर मध्य 960 पट को बंद करने वर्तमान परिस्थिति उपजुची एणु आमर आलुमिनियम मजदूर संघ तरफ केंद्र सरकार पीएमओ चीफ मिनिस्टर ऑफिस केंद्र खनि मंत्री एवं जिला आमर कलेक्टर
एवं 5T सचिव समस्त को चिट्ठी जोगे अवगत करा तथापि यार समस्या रो समाधान हो पारना एवं गत काली नालको प्रशासन तरफ विक्रमपुर थाना रे FIR लॉज करा जाई छी दु तार वर्तमान कोन पर्यंत कोनोसी समाधान रो बाटो ए पर्यंत फिटी नाही तेनु आमे एल्युमिनियम मधु संघ तरफ को एहा को दृढ़ भावे दमन करूछु एवं एहारो आशु समाधान नहले भविष्य रे एल्युमिनियम मधु संघ सहित केन्द्र सरकार केन्द्र BMS एवं राज्य भारतीय मधु संघ राजरास्ता गोलेबो एवं एहा दृढ़ प्रतिवाद हबो एहा आमरो दाबी।